गले में कुछ भी तकलीफ हो जाए, जैसे गले में खराश है, गोमूत्र भरो और कुल्ला करो उसका, गड़गड़ करके थूक दो, तुरंत ठीक कर देता है गले। बोलते बोलते आवाज बढ़ जाए, गोमूत्र पी लो, ठीक करेगा। गले में सूजन आ जाए, टॉन्सिलाइटिस हो जाए, सब गोमूत्र ठीक करता है। और एक अच्छी दवा और है, गोमूत्र तो है ही, इसके अलावा गले की एक दवा है हल्दी। हल्दी जो पाउडर वाली हल्दी है, आधा चम्मच हल्दी सीधे मुंह में अंदर डालो, गले में चम्मच भरो और अंदर डालो यहाँ पे, और चुप करके थोड़ी देर बैठ जाओ, तो ये हल्दी गले में लाल के साथ अंदर उतरेगी और एक खुराक में ही गले की हल्दी मेरी ठीक करेगी, एक ही खुराक। हमारे बच्चों को अक्सर गले में दर्द होता है ना टॉन्सिलाइटिस का, ये हल्दी की एक बार खुराक दे दी आपने, उसी में ठीक हो जाएगा। बच्चों का कई बार हम ऑपरेशन करा देते हैं, मत करा, कभी भी टॉन्सिल का ऑपरेशन मत करा, ये हल्दी है अपने घर में बहुत अच्छी। और गले और छाती की कुछ बीमारियां जैसे खांसी है, खांसी में हल्दी बहुत काम की है। हल्दी को ऐसे सीधे गले में डाल दो, खांसी 1 मिनट में बंद होती है। और हल्दी को दूध में डाल के पी लो तो भी खांसी ठीक होती है। हल्दी को अदरक लगा के, अदरक है ना, अदरक को भून लो तवे पे या तो आग में, और उसमें थोड़ी हल्दी डाल के मुंह में चूसना शुरू करो, तो सबसे खतरनाक खांसी इसी से ठीक होती है, जिसको वूपिंग कफ कहते हैं। वूपिंग कफ का मतलब होता है खांसते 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 दम निकल जाए आदमी का, ऐसी खांसी। तो अदरक का टुकड़ा